युद्ध के बीच ईरान में भूकंप के झटके भी महसूस हुए। ईरान में 4 दिनों में दूसरी बार आया भूकंप। रिक्टर स्केल पर 4.1 मापी गई है इसकी तीव्रता। ये बड़ी जानकारी इस वक्त आपको दे रहे हैं। युद्ध के बीच ईरान में दोहरी मार। यहां पर ईरान में 4 दिनों में भूकंप आया है दूसरी बार। और देखिए, एक तरफ तो लगातार अमेरिका और इजराइल हमला करते हुए ईरान पर, और दूसरी तरफ यहां पर प्राकृतिक आपदा से भी झटके खाता हुआ ईरान। युद्ध के बीच ईरान में भूकंप के झटके, ये बड़ी जानकारी इस वक्त आपको दे रहे हैं।